हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है रोशन और आप देख रहे हैं टेक्निकल रोशन। तो आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं पॉलिटेक्निक मैथ के बारे में। जो चैप्टर है एवरेज, जो हमारे बहुत ही यूजफुल होने वाला है। ये एवरेज हम लोग का डेली बाय डेली लाइफ में भी यूज होता है, इसलिए ही बहुत ही इम्पोर्टेंट है हमारे एक पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मान लीजिए कोई मैच है, उस मैच में एक खिलाड़ी है जो कई मैच खेला, उसमें कुछ ऐसे प्रकार का स्कोर बनाया है। जैसे कि पहला मैच में मेरा 10 खेला, फिर 12 मारा दूसरा मैच में, मान लीजिए फिर तीसरा मैच में 5 मारा, फिर मान लीजिए मेरा चौथा मैच में 13 मारा, फिर मान लीजिए पांचवा में 15 मारा। तो हम लोग इसका सिंपल एक तरीका होता है, जैसे हम लोग जानते हैं कि जितना है उसको जोड़ लीजिए। 1 2 3 4 5, तो 5 हो गया। अब इसको टोटल जितना उसको जोड़ के ऊपर लिखना है। तो 15 13 5 12 10, तो हो गया मेरा टोटल, तो हो गया मेरा 55 टोटल। जोड़ लीजिए आप, 55 हो गया। तो 55 अब कितना बार में कटेगा? तो 11 25 55। तो इसका एवरेज क्या हो गया? 11। एवरेज हो गया मेरा 11। चलिए फिर दूसरा देख लेते हैं। मान लीजिए 5 हुआ, 7 हुआ, 3 हुआ, 8 4 और 9। तो फिर वही करना है हम लोग को। 1 2 3 4 5 6 जितना है उसको डिवाइड करना है, और जितना हुआ उसको जोड़ के 9 4 8 3 7 5, टोटल हो गया 36। 36 तो 6 के 36, तो मेरा ये 6 बार में कटा। तो इसका एवरेज हो गया हम लोग का 6। एवरेज 6 हो गया। अब हम लोग देखेंगे कि क्वेश्चन किस टाइप का आता है हम लोग का। तो जैसे कि देखिए, हम लोग का क्वेश्चन तो ऐसे नहीं आएगा सिंपल सिंपल क्वेश्चन तो नहीं आएगा। अब देखिए किस तरह का क्वेश्चन आता है। तो देख लीजिए, जैसे 10 हो गया, 12 14 16 18 20 20 हो गया, 22 24 26 28, मान लीजिए ऐसा है। तो आप कैसे कीजिएगा? तो इसमें तो एक मेरा तरीका ये हो गया। देखिए जैसे कि एक हो गया मेरा कितना, तो हम लोग पहले ऊपर जैसे किए वैसे ही करना है। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, तो 10 हो गया। अब टोटल को जोड़ देना है। 28 26 24 22 20 18 16 14 12 और 10, तो टोटल हो गया हम लोग का 190। तो ये तो 0 0 खत्म, तो हो गया बच गया 19। तो 19, इसका एवरेज हो गया 19। एक तो ये तरीका हुआ, और एक दूसरा तरीका ऐसे, जैसे कि हम लोग का एक इक्वल बाय जाता है, जैसे 10 12 14 एक समान, जैसे इक्वल रहना चाहिए। इसके लिए हम लोग का एक तरीका नियम दूसरा होता है, जैसे कि इसका पहला और इसका लास्ट दोनों को जोड़ देना है। तो जैसे देखिए 10 प्लस 28 बाय 2 से डिवाइड करना, आधा करना, तो हो गया मेरा कितना? तो हो गया मेरा 28 और 10 हो गया मेरा 38 बाय 2। तो 38 बाय 2 तो हो गया 19। देखिए एक ये तरीका हो गया हम लोग का निकालने का। और इससे भी अगला क्वेश्चन देखते हैं और कैसा कैसा क्वेश्चन दे सकता है। तो देखिए, जैसे आपको बड़ी संख्या में बड़ा दे देगा, जैसे कि आपको डराने के लिए। जैसे देख लीजिए 110 130 150 170 190 210 230 और 250, तो ऐसे दे देगा। हम लोग का एक तरीका तो हमको पता है, तो उसको छोड़ देना है। पहले वाला कि इतना जोड़ के कितना हुआ, फिर उसको कर देना। तो अब सिंपल हम लोग को देखना, ये वाला और ये वाला देख रहे हैं हम लोग का गैप कितना का है इसका। तो 20 20 का गैप है सब में।
तुम लोग अगर मान लीजिए हम 20 करते या 10 करते तब नहीं होता, तब तुम लोग को सब कुछ जोड़ के जितना होता उससे करना पड़ता है। लेकिन देख रहे हैं सब में 20-20 का मेरा गैप है, तो डायरेक्ट ही सिंपल है ये इसको जोड़ना है। 110 प्लस 250 बाय 2 कर देंगे, तो हम लोग कितना हो गया 110 प्लस 250, तो हो गया मेरा 360 बाय 2, जिसको डिवाइड कर दीजिए तो हो गया मेरा 180। तो इसका एवरेज हो गया 180, देख लीजिए इसका एवरेज हो गया मेरा 180। ये भी शॉर्ट तरीका एक है जो हम बता रहे हैं, देखिए ध्यान से देखिए। जैसे कि हो गया 16, हो गया 18, 20, 22, 24, 26, 28। तो देखिए हम लोग इसमें कितना है पहले तो गिन लीजिए, 1 2 3 4 5 6 7, तो 7 है। तो हम लोग इधर से 3 हटा दिए, इधर से 3 हटा दिए, तो बचिए मेरा क्या बीच वाला, तो एवरेज हो गया मेरा 22। देखिए अब करके देखते हैं हम लोग कैसे, देख लीजिए मेरा 16, 18, 20 है, सब में 2-2 का अंतर है, तो हम लोग इसको और इसको लिख के देखते हैं। 16 प्लस 28 बाय 2 कितना हो गया, देखिए 16 28, तो क्या मेरा 8 6, तो हो गया मेरा, देख लीजिए टोटल जोड़ लेना है हम लोग को और लिख देना है यहाँ, तो कितना, तो हम लोग क्या हो गया जोड़ लिए, तो हो गया हम लोग का 44 बाय 2, तो कितना हो गया 22 दूनी 44, तो देखिए हम लोग का 22 आ गया। तो हो गया, उससे भी आसान तरीका, उसको भूल जाइए। ऐसे अगर आ गया सब में देखिए 2-2 का डिफरेंस है, तो बस इधर अगर 7 है तो इधर से 3 हटा दिए, इधर से 3 हटा दिए, बीच वाला एवरेज हो गया। और एक देख लीजिए जैसे कि हो गया 10, 13, 16, 19, 22, तो इसमें कितना है 1 2 3 4 5, तो इधर से 2 हटा दिए, इधर से 2, तो हो गया मेरा लास्ट। तो देखिए अब ये एवरेज मेरा हो गया 16 हो गया। अब देखिए इसको और इसको जोड़ के देख लीजिए, 10 प्लस 22 बाय 2, तो कितना आ गया मेरा 22 10 32 बाय 2, हो गया ना 16 आ गया। देखिए कितना आसान तरीका था। चलिए और देखते हैं कैसा होगा। मान लीजिए ऐसा दिया हुआ है क्वेश्चन हम लोग का कि पांच लगातार संख्या है जिसका एवरेज 20 है, तो इसकी बड़ी संख्या और इसकी छोटी संख्या निकालें। तो हम लोग एवरेज कितना है 20, और क्या है 5 हम लोग का लगातार है, तो 5 हमारा है 1 2 3 4 5, तो 5 लगातार। हम लोग का एवरेज क्या है 20 है, तो हम लोग का 20 एवरेज हो गया 20 और 5 को लगातार है, तो हम लोग का क्या होगा देखिए, तो हम लोग का इधर कितना हो सकता है, इस 21 22 हो सकता है, तो यहाँ हो गया हम लोग का 19 या 18 हो सकता है। लगातार है ना कि कुछ का इसमें गैप है, यहाँ बोला 5 लगातार संख्या, तो हम लोग का सबसे बड़ा क्या हो गया, तो 22 हो गया, सबसे छोटा हो गया 18। इसका एवरेज निकाल के देख लेते हैं हम लोग। देखिए 18 प्लस 22 बाय 2, तो कितना हो गया मेरा, तो ये मेरा 22 या 18, तो ये मेरा 40 बाय 2, 20 एवरेज निकल गया। देखिए एवरेज भी निकल गया हम लोग। तो अब फिर देखिए इसी तरह दूसरा सवाल, मान लीजिए मान लो 5 लगातार संख्या दिया हुआ है जिसका एवरेज है मेरा 30, तो कितना 5 लगातार, तो 1 2 3 4 5, तो एवरेज हम लोग का 30, तो लगातार है, तो 31 32 ये 29
28 हो गया। देखिए 32 हो गया हम लोग का सबसे बड़ा संख्या, सबसे छोटा संख्या 28। एवरेज हम लोग का देखिए अगर निकालना है तो निकाल देते हैं एवरेज फिर से। 28 प्लस 32/2 तो 32 प्लस 28 तो ये मेरा 60/2 तो 30 30 दूनी 60 एवरेज हो गया। देखिए एवरेज निकल गया हम लोग का। तो देखिए कितना आसान था, मैंने आपको बता दिया। तो और देखिए इसे वीडियो बहुत ही लंबा होने वाला है, तो हम नहीं चाहते कि इतना वीडियो लंबा हो, तो इसका अगला पार्ट और देखेंगे कि कितना आसान है हम लोग का। तो अगर आप लोग इस चैनल पे नए हैं तो कृपया लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको इस चैनल पे डेली एक एक वीडियो मिलेगा और जिससे आपका पूरा पॉलिटेक्निक कवर हो जाएगा। क्योंकि अभी तक तो फॉर्म आया नहीं है, फॉर्म आने में भी पता नहीं क्या होने वाला है। जब तो नहीं लॉकडाउन खत्म होगा फॉर्म का तो कोई चांस नहीं है। तो 100% गारंटी है, 100% गारंटी बोल रहे हैं। इसलिए अगर आप लोग इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी ऑन कर लें, ताकि जब भी हम लोग वीडियो डालें तो सबसे पहले आप तक पहुंच पाए। और वीडियो कैसा लगा हम लोग को कमेंट में करके बताएं कि और आपको क्या कैसा वीडियो चाहिए, और हम लोग वैसे ही डालेंगे। तो चलिए, थैंक यू।